नमस्कार, आप सुन रहे हैं इसके निश्चित को यूडी न्यूज 24 से। उत्तर प्रदेश सरकार ने कोविड की नई गाइडलाइन जारी कर दी है। क्रिसमस व नए वर्ष की पूर्व संध्या पर होटल, रेस्टोरेंट, मॉल में लोगों की भीड़ नहीं जुटेगी। इसमें संक्रमण के फैलने की आशंका है। इसको देखते हुए कोविड प्रोटोकॉल का पालन कराया जाएगा। कोविड के नए वेरिएंट JN1 को लेकर शुक्रवार को शासन ने सभी सरकारी और निजी अस्पतालों के साथ ही सीएमओ को नई गाइडलाइन जारी कर दी है। इसके तहत इन्फ्लुएंजा जैसे लक्षणों, खांसी, बुखार व स्वास्थ्य संबंधी बीमारियों की शिकायत लेकर आने वाले मरीजों की कोविड जांच कराई जाएगी। कोविड पाए जाने पर जीनोम वैक्सीन के लिए नमूना लिया जाएगा और क्रिसमस व नए वर्ष की पूर्व संध्या पर स्वास्थ्य विभाग ने गाइडलाइन जारी कर दी है कि सभी रेस्टोरेंट, मॉल में उचित दूरी बनाकर रखें, मास्क का प्रयोग करें। मास्क लगाने पर जोर दिया जाएगा ताकि कोविड के प्रसार को रोका जा सके। स्वास्थ्य विभाग के अफसरों का कहना है निजी अस्पतालों को भी कोविड की नई गाइडलाइन का पालन करने के निर्देश दिए गए हैं। निजी अस्पतालों को कहा गया है कि खांसी, बुखार और स्वास्थ्य संबंधित बीमारियों की शिकायत लेकर आने वाले मरीजों को ध्यान दें और उनकी कोविड की जांच कराएं और आने वाले सभी मरीजों को कोविड प्रोटोकॉल की पूरी तरह से पालन कराया जाए। ब्यूरो रिपोर्ट।